चलो जल्दी से घर पर चलता हूँ, बीवी इंतजार कर रही होगी। अरे दादा रे दादा, यह लड़की तो उस तरफ देख रही है, चलो इसके पिछवाड़े पर लठ बजा देता हूँ। बाप रे मजा ही आ गया। चलो अब अंधा होने की एक्टिंग करता हूँ, साली को कुछ पता ही नहीं लगेगा। अरे बाप रे, मेरा पिछवाड़ा ही टूट गया। मेरे को तो लगता है इस बहन के पकौड़े ने ही मेरे लठ मारा है। चलो इससे बदला लेती हूँ। अरे बूढ़े दादू, चलो मैं आपको रोड क्रॉस करवा देती हूँ। आगे मैं इसके साथ क्या किया देखने से पहले। बेटा मैं दुर्गा माता हूँ, मुझे इग्नोर मत कर, नहीं तो तेरा बुरा समय आ जाएगा। बस तू इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर, मैं तेरी हर मनोकामना कुछ ही दिनों में पूरी कर दूंगी। और जाते जाते कमेंट में मेरा नाम जरूर लिख। यह ले बहन के पकौड़े लात खा और खाई में गिर। बाप रे, इस साली ने तो मेरी कमर ही तोड़ दी।